वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम है जैद। आज मैं अपने गांव से सीतामढ़ी के लिए जा रहा हूं अपना बाइक बुकिंग करने के लिए। जो मेरा बाइक है यामाहा का FZ वर्जन 3। ये मेरा बाइक है, आप देख सकते हैं। मैं पूरा सामान इस पर बांध लिया हूँ और अभी मैं स्टेशन के लिए जा रहा हूँ। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें, मैं पूरा प्रोसेस इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। दोस्तों मैं आ गया हूँ स्टेशन पे। यहाँ पे मैंने बात किया बुकिंग मास्टर से, जो बुकिंग करते हैं उनसे मैं बात किया। तो यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है, और यहाँ पे भेजने वाले का नाम, उसका एड्रेस, पाने वाले का नाम, उसका एड्रेस, कौन से स्टेशन पे जाएगा, कितना आर्टिकल है और उसका मॉडल नंबर, ये सब मिला के इसका ये पूरा डिटेल से पैकिंग हो रहा है। बुकिंग होने के बाद पैकिंग चालू हो रहा है। ये पैकिंग के बाद यहाँ पे पार्सल रूम में लाके इसको लगाया गया है। अभी इस पर एक स्टिकर लगेगा ट्रैकिंग के लिए, ऑनलाइन ट्रैकिंग के लिए एक बारकोड लगेगा इस पर। और इसके बाद ट्रेन का टाइमिंग है 10:55 पे रात को। तो यहाँ से फिर ट्रेन में इसको डाला जाएगा। स्टिकर भी लग गया है ट्रैकिंग के लिए। बाइक को ले जाया जा रहा है ट्रेन की ओर, ट्रेन में डालने के लिए। ये बाइक जो है अभी ट्रेन की ओर जाते हुए तो हो जाता। दोस्तों यहाँ पे मेरा ट्रेन में बाइक रखा गया है। अभी यहाँ से निकलते हैं हम लोग अपने AC बोगी की ओर। यहाँ मैं अंदर आ गया हूँ, अपना सामान अंदर रख दिया हूँ। कोलकाता स्टेशन हम लोग पहुँचने वाले हैं थोड़ी देर में, 5-10 मिनट और लगेगा। तो मैं अभी उतर गया हूँ यहाँ रेलवे स्टेशन पे। ये भी बंद था AC बोगी, वहाँ से मैं सीधा पीछे की तरफ जा रहा हूँ और देखते हैं कि कितने देर में वो ओपन करता है पार्सल बोगी और कैसे मुझे मेरा बाइक रिसीव होता है। मैं यहाँ पे पहुँच गया हूँ लगेज बोगी के पास, लेकिन ये ओपन नहीं हुआ है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पुलिस वाले भी खड़े हुए हैं। ओपन नहीं हुआ है अभी। मैं पूछता हूँ मैं इनसे। बाइक है मेरा, एक बाइक है। हाँ, इसमें मेरा बाइक है। अभी ये भैया ओपन करने जा रहे हैं इसको। ये आप देख सकते हैं मेरा बाइक अल्हम्दुलिल्लाह सही सलामत है। अंदर बाइक है। अभी यहाँ से उसका बंदा आएगा अभी, जो लगेज निकालने के लिए आता है सामान वगैरह, तो वहाँ से निकाल के मुझे वो लोग देंगे। अच्छी बात यह है कि मुझे लगता है कि मेरे बाइक के सिवा और दूसरा कोई भी सामान इसमें, इस ट्रेन में कल के डेट में बुकिंग नहीं हुआ था। तो मुझे डर लग रहा था कि शायद मेरा बाइक को कुछ डैमेज होएगा या उसके ऊपर कुछ सामान वगैरह डाल देता है। ज़्यादातर मैं सुनता हूँ कि यहाँ से तो मैं सेफ़ली पैक कर दिया, सेफ़ली लोड कर दिया, लेकिन बीच में कहीं लोड होता है तो वो मुझे नहीं मालूम वो क्या करता है नहीं करता है, उसका ऊपर क्या डालता है बाइक का ऊपर, तो वो आपका रिस्क है, ऐसा वो लोग बोले थे मुझे। लेकिन यहाँ पे ठीक है, मुझे लग रहा है कि कोई भी सामान बीच में लोड नहीं हुआ है और सिर्फ मेरा ही बाइक है। तो वो भाई जा रहे हैं अभी उधर। उन्होंने मुझे रुकने के लिए बोला कि आप अभी थोड़ा वेट कीजिए, मेरा आदमी आ रहा है, यहाँ पे कोई बंदा आएगा उसका पार्सल अनलोड करने के लिए, मेरा बाइक को अनलोड करने के लिए, और अनलोड करके उसको पार्सल रूम तक ले जाएगा वो। और वहाँ से फिर मुझे पेट्रोल का अरेंजमेंट करना पड़ेगा। पता नहीं कैसे पेट्रोल लाना पड़ेगा। मैं ये भी सुना हूँ कि कोलकाता में बोतल में पेट्रोल नहीं मिलता है, उसका ऊपर केस वगैरह हो जाता है। अगर कोई बोतल में पेट्रोल मांगता है तो यहाँ लेके जाता है तो देखने के बाद केस हो जाता है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। मैं देखता हूँ, फिर भी अगर कोई मेरा हेल्प करता है, कोई बाइक वाले से मैं पूछ के देखता हूँ कि भाई थोड़ा पेट्रोल चाहिए पेट्रोल पंप तक जाने के लिए, तो वो अगर दे देता है तो ठीक है, नहीं तो मुझे पेट्रोल पंप तक जाके क्या कंडीशन है वो भी मुझे पता करना पड़ेगा। मुझे देखना पड़ेगा कि हाँ वो मुझे पेट्रोल देता है या नहीं देता है बोतल में। अभी मैं फ़िलहाल यहीं पे वेट कर रहा हूँ, उसका आदमी आ रहा है अनलोड करने के लिए, अनलोड करेगा वो लेके जाएगा। अभी तो 10 मिनट से मैं वेट कर रहा हूँ और देखता हूँ कितना मिनट मुझे रुकना पड़ता है यहाँ पे। ठीक है, अभी यहाँ पे एक भाई आए यहाँ पे अनलोड करने के लिए, ये भी वेट करेंगे। इनका साथ एक और आदमी आएगा, फिर ऑब्वियसली इसमें 2-3 आदमी लगता है अनलोड करने के लिए, क्योंकि आप गैप देख सकते हैं यहाँ से कितना हाइट पे है। प्लेटफॉर्म से ट्रेन का हाइट थोड़ा सा ऊंचा है, तो अनलोड करने के लिए पता नहीं है फिर कैसे ये नीचे तक लाएंगे। वहाँ भी लोडिंग करने के टाइम भी ऐसा ही था, तो चढ़ा के 2 आदमी ऊपर और मैं भी हेल्प किया था उसका। यहाँ से अनलोड हो गया है बाइक, पार्सल रूम के साइड लेके जा रहे हैं और
वहाँ पे फिर मुझे डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा इसको रिसीव करने के लिए। ट्रेन टिकट भी शायद लगेगा क्योंकि मैं इसी ट्रेन में आया हूँ, सेम ट्रेन है, उस पर PNR नंबर भी बुकिंग के टाइम लिया था मेरा। अभी पेट्रोल का लोचा है, पेट्रोल मुझे अगर मिलता है वहाँ पे तो ठीक, नहीं तो बाहर से लेके आना पड़ेगा। ये लोग बोले बाहर से लेके आना पड़ेगा और इसको अनलोड करने के लिए कुछ खर्चा भी चाहिए। वो भी ये बोल रहा था कि आप बुकिंग के टाइम जो दिए वो अलग है, मुझे यहाँ चाहिए। मैं बोला कि ठीक है मैं देता हूँ, पहले आप वहाँ तक चलो। गुड न्यूज़ ये है कि मुझे 50 रुपये में ये पेट्रोल मिला है। 50 रुपीज़ लिया उन्होंने अंदर में ही, पार्सल रूम में ही उनके पास था। वो बोला 50 रुपया मुझे चाहिए तो पेट्रोल देता हूँ। ठीक है दे दो मुझे, मेरा 2 किलोमीटर तो जा ही सकता है इसे। 2 किलोमीटर के बाद पेट्रोल पंप है तो वहाँ पे पेट्रोल ले सकता हूँ। अभी मैं इसको पार्सल, मेरा बाइक जो है ओपन नहीं हुआ है, उसका जो रैपिंग वगैरह है उसको कटिंग करके वो मेरे से खर्चा मांगा है तो मैं उसको दे के इसको ओपन करता हूँ, फिर पेट्रोल डाल के इसको चालू करके देखता हूँ। ये मैं अभी डिलीवरी ऑफिस के पास आ गया हूँ। अभी मैं भैया को देता हूँ यहाँ पे क्या क्या मेरे से लेते हैं। मेरे पास एक रिसीविंग है वहाँ जो मिला था वो मैं देता हूँ। गाइस मैंने बाइक को पार्सल ऑफिस से बाहर निकाल लिया है इसे। अभी मैं यहाँ से अपने घर के लोकेशन के लिए जा रहा हूँ और वहाँ पे जाके मैं आपको फिर से टोटल डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगा है पूरा ऑल डिटेल्स में लास्ट में, इस वीडियो के लास्ट में शेयर करता हूँ आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये थे पूरे फाइनल प्रोसेस आपको बाइक बुक करने का और रिसीव करने का। एक्चुअली मैं आपको बताना भूल गया कि मेरा पैसा कितना लगा है इसमें। पहले मैं पार्सल ऑफिस में पहुंचा था वहाँ पे सीतामढ़ी में, तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको एक RC बुक का कॉपी लगेगा, आधार कार्ड और टिकट लगेगा, ठीक है। और उन्होंने एक फॉर्म दिया मुझे, जो फॉर्म फिलअप करने के बाद मैंने उसे सबमिट किया। गाड़ी का वैल्यू वगैरह भी डालना पड़ता है उसमें। गाड़ी का वैल्यू इसलिए डालना चाहिए, उन्होंने मुझे बोला कि आपका गाड़ी का वैल्यू कितना है, तो मैं बोला 4 साल पुराना है मेरा गाड़ी का वैल्यू। मैं बोला क्यों लिखना है गाड़ी का वैल्यू, तो वो बोला कि गाड़ी का वैल्यू इसलिए चाहिए क्योंकि आपका पार्सल का जो बुकिंग का जो रेट है ना वो गाड़ी के वैल्यू पे ही डिपेंड करता है। तो अगर गाड़ी का वैल्यू आप 1 लाख डालते हैं तो उस हिसाब से आपका बुकिंग का रेट बढ़ जाएगा। तो मेरा गाड़ी 4 साल पुराना था तो मैं 75,000 रुपया में गाड़ी का वैल्यू डाला, तो मेरा 1406 रुपये का उन्होंने बिल बनाया रेलवे ने। तो मुझे रिसीट दिए 1406 रुपये का, बुकिंग कंफर्म हो गया मेरा। इसके बाद पैकिंग का मैं पैकिंग वाला बंदा वहीं पे रहता है, मैं उनसे बात किया। उन्होंने 800 रुपया, 700 रुपया, 600 रुपया, 500 रुपये पे डन हो गया उसका। बोला 500 रुपया, मैं बोला कि दूंगा, आप कर दो प्लीज़। तो उन्होंने तैयार हो गया 500 रुपये पे। 500 रुपया लेने के बाद उन्होंने मेरा गाड़ी का पैकिंग वगैरह किया, जैसा आप देख सकते हैं वीडियो में। 500 रुपया मैंने उसको दिया, 1406 रुपया यहाँ पे मैंने दिया। डॉक्यूमेंट्स का मैं ऑलरेडी शेयर कर ही दिया हूँ आपको, आधार कार्ड, RC बुक, ट्रेन का टिकट और वो फॉर्म। वो सब भरने के बाद मेरा फाइनल बुकिंग हो जाता है, मेरे मोबाइल पे मैसेज भी आ जाता है और उन्होंने एक रिसीट भी मुझे दे देते हैं। फिर मैं वो लेके ट्रेन में बैठ जाता हूँ। यहाँ उतरने के बाद मेरे से वो ट्रेन का टिकट, इसके बाद RC बुक, आधार कार्ड और रिसीट, सेम प्रोसेस यहाँ पे भी है। बस ये रिसीट जो बुकिंग वाला रहता है वो यहाँ पे देना पड़ता है। एक्चुअली मेरे पास ट्रेन का टिकट नहीं था प्रिंट किया हुआ, तो मैं आउटसाइड जाके ट्रेन का टिकट प्रिंट करके लाके इनको दिया, सबमिट किया। तो उनके उसके बाद सबमिट करने के बाद उन्होंने 3-4 जगह मेरे से साइन लिए रजिस्टर पे और फाइनली वो मुझे हैंड ओवर कर दिए मेरा बाइक। फिर मैं उसमें पेट्रोल फिल किया, जो अनलोड किया उस बंदे को मैं 50 रुपया दिया। और बोलते हैं डिलीवरी ऑफिस से मुझे 2 रिसिप्ट मिलता है। वो रिसिप्ट को ले जाके मैं एक तो एक्चुअली वो गेट पास रहता है, तो पुलिस वाले ने एक ले लिया मुझसे और एक मेरे पास ही रह जाता है। तो टोटल अप्रॉक्स मुझे 2200 रुपया का समथिंग टोटल कॉस्ट आया बुकिंग करने का। और फिर मैं वहाँ से 2 किलोमीटर निकल के पेट्रोल डलाया, जो 500 रुपये का मैं पेट्रोल डलाया और अपना रूम लोकेशन सेट करके मैं अपने घर पे आ जाता हूँ। तो ये थे पूरे टोटल ऑल टू ऑल प्रोसेस सीतामढ़ी से कोलकाता बाइक बुकिंग का।